નમસ્કાર મિત્રો ઇજી એજ્યુકેશન ગુજરાતી ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આપ પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયોને લાઈક કરી શેર કરો આજે આપણે જોઈશું ધોરણ સાત હિન્દી એક ટેસ્ટનું સોલ્યુશન જે આપણે વાર્ષિક પરીક્ષામાં ખૂબ જ ઉપયોગી છે તો ચાલો ચાલુ કરીએ સોલ્યુશન મિત્રો વાર્ષિક પરીક્ષામાં ખૂબ જ ઉપયોગી એવો એકમ ટેસ્ટનું સોલ્યુશન જોઈશું પ્રાથમિક શાળા સમિતિ ત્રણ સાત એકમ એક કુલ ચાલીસ ગુણ પાંત્રીસ પ્રશ્નોનું સોલ્યુશન આપણે જોઈશું તો પ્રથમ જે સહી વાક્યાંશ સહીવાક્યાંશન વાક્ય લખીએ પ્રશ્ન એક કે અપને પાંચ ચાલકર મેં રિક્ત સ્થાન એટલે ખાલી જગ્યાની અંદર ત્રણ વિકલ્પ આપેલા છે એમાંથી પસંદ કરવાનો છે અ મહેનત કરુંગી બ દુનિયા કો સમજુંગી ક દુનિયા કો દેખુંગી ઉત્તર નથી આપવાનો છે ત્રણેય વિકલ્પોમાંથી ગમે તે જવાબ લખી શકો છો બીજું તિતલી બનુંગી મેં હવા હવા ચુંગી ક નાચુંગી ગાઉંગી એ પણ સ્વપ્રયત્નથી બંને એમાંથી કોઈ પણ એક જવાબ લખી શકો છો ત્રીજું રિક્તસ્થાન પૂર્ણ ઘીજીએ તારા બનુંગી રિક્તસ્થાન એટલે ખાલી જગ્યા બનુંગી ઉત્તર સહારા प्रश्न नंबर चार धरती पर चमकूंगी मैं उजियारा रिक्त स्थान में उजियारा प्रश्न पाँच पटूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूंगी उत्तर मेहनत छठ दुनिया को देखूंगी मैं स्थान समझूंगी तो स्थान में खाली जी क्या मतर और दुनिया सात स्थान को चुमूंगी नाचूंगी गाऊंगी तो जवाब आपसे हवा हवा को चुमूंगी नाचूंगी गाऊंगी निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए दो मार्क्स हैं आठवां प्रश्न जीवन में उन्नति करने के लिए क्या आवश्यक हैं परिवार सहारा शिक्षा परीक्षा तो जवाब आपसे शिक्षा सी बेटी रिक्त स्थान का चांद बनेगी खाली जी हम परिवार समाज पाठशाला धरती तो उत्तर आपसे डी धरती बेटी धरती का चांद बनेगी बेटी दस वो प्रश्न छे बेटी धरती पर किसकी तरह चमकना चाहती है तो उत्तर बेटी धरती पर चांद की तरह चमकना चाहती है अगियारह बेटी सहारा बनने के लिए क्या क्या करेगी? उत्तर बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगी वह अपने पैरों पर खड़ी होगी इस तरह सहारा बनने के पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी प्रश्न बारह बेटी की क्या क्या तमन्नाएँ हैं उत्तर बेटी तारा बनना चाहती हैं वह धरती पर चांद की तरह चमकना चाहती हैं उसकी इच्छा दुनिया रूपी बाग में खिलौने वाला फूल बनने की है वह तितली बनकर हवा को चूमना चाहती है इस तरह बेटी के दिल में कई तरह की तमन्नाएं हैं आगे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए आत्मनिर्भर बनने के लिए आप क्या करेंगे तेना जवाब आप दे रखी कि आत्मनिर्भर बनने के लिए हम पढ़ाई करेंगे हम अपनी योग्यता के अनुसार कोई काम करेंगे हमारा काम भले छोटा हो परंतु हम उसमें सम सफल होने की पूरी कोशिश करेंगे चौदह प्रश्न बेटी पढ़ लिख कर क्या करेगी तो उत्तर बेटी पढ़ लिख कर और मेहनत कर अपने पैरों पर खड़ी होगी वह सारी दुनिया को देखेंगी और समझेगी इस तरह बेटी आगे बढ़ेगी और दुनिया को दिखा देगी कि वह किसी भी बात में किसी से कम नहीं है आगे निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए मुहावरा तारा बनना तेनों तो अर्थ होता श्रेष्ठ बनना वाक्य मैं तारा बनकर अपने माता पिता का सहारा बनूंगा हवा को चुमना का अर्थ तो होता है मंजिल पाना वाक्य हवा को चुमने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है अपने पाँव पर चलना का मतलब है आत्मनिर्भर बनना बाकी हम अपने पांव चलकर मंजिल तक पहुंचना चाहिए हमें वचन बदलकर बाकी फिर से लिखिए वचन परिवर्तन एक वचन में से बहुवचन और बहुवचन में से एक वचन घोड़े घोड़े दौड़ रहे हैं घोड़े वचन परिवर्तन घोड़ा था घोड़ा दौड़ रहा है वचन परिवर्तन दूसरा है हम तो हम वचन परिवर्तन मैं था बाक्य बनाइए कि हम बाजार जा रहे हैं ऊपर बना कोड़े बनावेलू बना उपर घोड़े बनावेलु घोड़े कोड़ा हम तो मैं एक वचन और बच्चा तो बच्चा व्यायाम कर रहा है एक वचन से बच्चा बहुवचन से बच्चे खिलौने खिलौने सुंदर है एक वचन बहुवचन है तो एक वचन तो से खेत तो खेत में फसलें लहराती हैं निम्नलिखित शब्द के वृद्धार्थ शब्द लिखिए सफल तो असफल बाकी प्रयोग टेंसिंग एवरेस्ट पर पहुंचने में सफल हुए कई बार मेहनत करने पर भी आदमी असफल होता है सफल और असफल दोनों का वाक्य तो देखा है आकाश तो विलोम शब्द यानी कि विरुद्धार्थ शब्द धरती वाक्य प्रयोग आकाश में बिजली चमकती है धरती पर बारिश होती है इधर इधर का विलोम शब्द है उधर वह इधर ही आ रहा है पानी का गिलास उधर रखिए इधर उधर भलाई तो बुराई वाक्य प्रयोग दूसरों की भलाई करनी चाहिए हमें सदा बुराई से बचना चाहिए भलाई तो बुराई पाना तो खोना सफलता पाना सबको अच्छा लगता है कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है निम्नलिखित शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए અહીંયા પણ શબ્દો બધા આડાવાળા છે ગોઠવી અને વાક્ય બનાવવાનું છે શબ્દો છે પેટ ભારત કા કી હૈ મુલતઃ નીમ ધરતી વાક્ય આવી રીતે બની શકે નીમ મૂલત ભારત કી ધરતી કા પેડ હૈ ઓગણત્રીસમો પ્રશ્નમાં નીમ હૈ દાતુમ શ્રેષ્ઠ કી હોતી દાતો લિયે કે શબ્દો આડાવળા આપેલા છે તો ગોઠવી અને વાક્ય બનાવી શકીએ दांतों के लिए नीम की दांतों श्रेष्ठ होती हैं दिया जलाकर दिया रख में आंगन आडा वाला शब्दों अपला है से तो वाक्य बना सकी दिया जलाकर आंगन में रख दिया अथिरता दिखानी हमें में नहीं खाने चाहिए आडा वाला शब्दों से तो से वाक्य बनाई सकिए हमें खाने में अथिरता नहीं दिखानी चाहिए विनम्रता चाहिए व्यवहार हमारे में होनी भी भीड़ा शब्द वाक्य बनाई सके हमारे व्यवहार में विनम्रता भी होनी चाहिए प्रश्न वाक्य विशेषण पहचान कर प्रकार लिखिए राम चतुर्मा चतुर्शेषण है गुणवाचक विशेषण प्रकार से गुणवाचक विशेषण प्रयोग प्रयाग तीन नदियों का संगम स्थान है तो तीन विशेषण तीन से निश्चित संख्यावाचक विशेषण प्रकार कुछ लड़के मैदान में, में खेल रहे हैं तो विशेषण कुछ तो प्रकार से अनिश्चित वाचक विशेषण अः पात्र प्रश्न सोल्यूशन जो वार्षिक परीक्षा में खूबज उपयोगी थे त्यान से जी तैयारी करी वे बेस्ट ऑफ क्लब